मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन जाफ़र फरमाते हैं कि मैं घर से निकला एक सहरा में नखलिस्तान था एक बाग था खजूरों का वहाँ आया वहाँ मैंने एक जवान को देखा वो खामोशी से बैठा है मैंने उसके चेहरे पर मारफ़त के आसार देखे उसका चेहरा आरफों का चेहरा लगा अल्लाह वालों का चेहरा लगा मैं फ़ासले पर बैठ गया तो मैंने ये भी महसूस किया कि लगता है ये पिछले दो तीन दिन से फाका में है। पेल था खाया नहीं मेरे पास खाना था मैंने तीन रोटियां उस जवान को दे दी थोड़ी देर में कुत्ता आया दौड़ता हुआ वो कुत्ता सामने आके बैठ गया मैंने देखा उस जवान ने जिसके चेहरे पर मारिफत थी मारिफत क्या होती है मारिफत क्या होती है सात सी बात अल्लाह की पहचान होती जिसको अल्लाह की पहचान हो जाए वो आरिफ हो जाता अल्लाह की पहचान किसको है किसको नहीं उसके रवैये बता देते हैं उस शख्स के रवैये बता देते हैं किसको पहचान है और किसको पहचान नहीं है तो वो कहते हैं कि मैंने देखा उस जवान ने एक रोटी उस कुत्ते की दे दी कुत्ते ने वो रोटी खा ली और खा के फिर अपना सर उठाया उस जवान की तरफ़ देखा जवान ने दूसरी रोटी भी उसको फेंक दी मैं देख रहा हूँ कुत्ते ने वो भी खा ली और खा के फिर अपना सर उसकी तरफ उठाया उसने तीसरी रोटी भी उसी को फेंक दी कुत्ते ने तीसरी रोटी खा ली फिर उसकी तरफ नहीं सर उठा के देखा खा के तो चला गया भाग गया यानी शेर हो गया मैंने पूछा उस जवान से पे तुम उसको एक दे देते रोटी दो दे देते कम से कम एक अपने लिए रख लेते खुद ख़ा लेते अब क्या करोगे उसने कहा अल्लाह की तोफ़ी पर शुक्र करूँगा क्या करोगे उसने कहा अल्लाह ने ये जो तोफ़ी दी इसके शुक्र की लज्जत लूँगा कुछ अपने लिए क्यों नहीं रखी सारी उसको क्यों खिला दी उसने कहा कि हमारी ये ज़मीन ये रवैया बता रहा हूँ ये रवैया और रवैया सोचों से जन्म लेता है सोच से फ़िक्र से हमारी ये ज़मीन दूर दूर तक कुत्तों की ज़मीन नहीं है हमारे इस कस्बे में और दूर दराज तक इन इलाकों में कोई कुत्ता नहीं रहता अब ये कुत्ता जो आया है इसका मतलब है कि बहुत दूर से कहीं से आया था और दूर से आया था तो भूख इसको ले आई थी भूखा था इसको कहीं खाना नहीं मिला था तलाश करता करता सहरा में नखलस्तान में आया कि कुछ खाने को मिल जाएगा तो कुत्ता इसलिए आया था मैंने एक रोटी फेंकी मैंने देख लिया कि उसको भी भूख है दूसरी फेंकी फिर देखा भूख है तीसरी फेंकी वो खा के भाग गया उसके अमल ने बताया कि अब मैं शेर हो गया हूँ तो सारी इसलिए दे दी मेरे जी ने मुझे इजाज़त नहीं दी कि मैं उसको भूखा वापस भेज दो क्योंकि वो सर उठा के देखता था पता नहीं कितने दिनों का भूखा था तो उसकी भूख खत्म नहीं हुई थी तो मेरे मन ने मुझे इजाज़त नहीं दी कि वो मेरे पास आया मैं उसको भूखा लौटा दूँ ये रवैया है और ये रवैये अल्लाह की मारफ़त का बायस बनते हैं अल्लाह की कुर्बत का बायस बनते हैं